मजाक में अपने आप को एक वॉशिंग मशीन में बंद कर लिया, लेकिन अंदर जाते ही उसको बैठने में प्रॉब्लम होने लगी। लकीली उसके पास फोन था और उसने हेल्प के लिए फोन कर दिया। हेल्पिंग टीम ने वॉशिंग मशीन काट के निकालने का सोचा, लेकिन उससे उसको भी नुकसान पहुंच सकता था। तो वो इसे कैसे बचाएंगे, वो देखने से पहले अगर महाबली हनुमान जी की लड़ाई पावरफुल हल्क से हो जाए तो कौन जीतेगा? हनुमान जी को जिताने वाली वीडियो को लाइक करके रेड हार्ट कमेंट करो और हल्क के फैन सब्सक्राइब करके ग्रीन हार्ट कमेंट करो। उन्होंने मशीन के अंदर बहुत सारा ऑलिव ऑयल डाला और फाइनली 20 मिनट बाद वो निकल पाया।